ट्विन सिटी को छुईलाणी निषिद्ध कफ सिरप लिंक गतकाली कटक एवं भुवनेश्वर चढ़ाऊ बेले जबत होईछि कोटिए टंकार कफ सिरप। ट्विन सिटी रे एसटीएफ माराथन रेड करिछि। कटक पर भुवनेश्वर रे राति अध्या चढ़ाऊ होईछि। बिहार पटना कोरियर रे आसीथिला विपुल परिमाण कफ सिरप। मंचेश्वर स्थित ट्राकन कोरियर कंपानी रे पसी तनाघना करिछि एसटीएफ सह जिला प्रशासन टीम। पेटी पेटी कफ सिरप जबत करा जाइछि। बेआईन कफ सिरप स्मग्लिंग चेर खोजुथिबा बेले जड़े व्यक्ति को अटक रखी पचरा उचरा करुछि एसटीएफ। गतकाली कटक रु मध्य विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करा जाइछि। क्राइम ब्रांच एसटीएफ बादामबाड़ी एलआईसी कॉलोनी रे एक कोरियर संस्था रे चढ़ाऊ करी पाखापाखी 34 लाख टंकार कफ सिरप जबत करथिला। ए घटना रे कोरियर संस्थार जने कर्मचारी को उठाई निया जाइछि। सबु कफ सिरप हिमाचल प्रदेश रु आसिथिबा जणा पड़िछि। उभय घटना रे वर्तमान समानता रही। उभय स्थान रे कोरियर कंपानी जरिया रे आसिछि कफ सिरप। उभय क्षेत्र रे राज्य बाहरु आसिछि कफ सिरप। आगरु पश्चिम ओडिशा रे विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होइतिबा बेले एबे ट्विन सिटी रे व्यापिलाणी बेआईन कफ सिरप निशा। अधिक आलोचना आमे करिबा जे कफ सिरप को नहीं जतबळे प्रश्न सामना को आसुची ट्विन सिटी रे ये कफ सिरप किभली भाबे वर्तमान काया विस्तार करिबारे लागिची केउ माने सबु रे संपृक्ति रहिची समस्तंकर से सबु को नहीं वर्तमान खोलताड़ जारी रही। अधिक सूचना देवा पाई आम सहित आम प्रतिनिधि मध्य जोड़ी गलेनी और किरण कानून गो रोचंती संपर्क में अधिक सूचना देवा पाई। किरण जतबेले कि ये जना पड़िलानी कफ सिरप का विस्तार करबाय लागिछि ट्विन सिटी रे केउ माने सब को आणुचंती किबळी भाबे ये चालान चलीछि ताकू नहीं किछि तथ्य सामना को आसिलानी कि देखो गतकाली जो एसटीएफ ड्रग्स कंट्रोल विभाग और जिला प्रशासन और पुलिस पक्षर कटक बादामबाड़ी एलआईसी कॉलोनी चढ़ाऊ कर कोरियर संस्था से माने कटक भुवनेश्वर मिसी मोट 56 पेटी कफ सिरप जबत कराई। निशा कफ सिरप और 34 लाख टंकार कटक रु कफ सिरप जबत बास कोरियर संस्थार जन कटक रखिकी पचरा उचरा कराउछि। सबु कफ सिरप हिमाचल प्रदेश रु आसुथुवा बेले याकू कोरियर संस्था आनी एक बेआईन बेनामी क्षमा कर बेनामी संस्था यहाँ मगाऊला और विभिन्न व्यवसायी को यह देउथवार सूचना मिली। तेज एसटीएफ जहाँ अटक रखी घन घन जेरा कर कफ सिरप प्रकृत में मगेवा लोक किए एवं केते परिमाण से मगेइथिला जो 56 पेटी धराई से कफ सिरप ना आउ अधिक थिला। कटक 70,000 बोतल जार मूल्य हम 34 लाख टंका कफ सिरप जबत कराई। काली एसटीएफ पक्षर प्राय 5 घंटा धरिकी रेड करा बादामबाड़ी अंचल में एवं यही कफ सिरप जबत होता। गोटे सूचना देवाक चाहिए जो मैंने निशा सेवन कर कफ सिरप को नौ दुकान माने मुनाफा खार मेडिसिन दुकान बेआईन भाव बिक्री कर अभियोग बारंबार भाव एसटीएफ और ड्रग्स कंट्रोल विभाग ट्रैक करथिला से जो कोरियर संस्था को ए कोरियर संस्था कौन जाऊँगी प्रकृत में ट्रैक करापर प्रथम कटक पर भुवनेश्वर शिल्पांचल में चढ़ाऊ करथिला एवं चढ़ाऊ समय विपुल परिमाण अर्थात लक्षाधिक टंकार कफ सिरप जबत होइछि एवं सेही कफ सिरप जबत घटना रे कोरियर संस्थार जने कर्मचारी को अटक रखाई। आउ थे कहूँ कोरियर संस्थार कर्मचारी रखाई किंतु प्रकृत में या मगेइथिला किए एवं ए कोठी जाइथा एवं कोठी बिक्री होता से नहीं खोलताड़ कर एसटीएफ। आ गए सूचना देवाक चाहिए यही जो कफ सिरप रही निशा कफ सिरप या गोटे लोक किणवाले डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन आवश्यक पड़ता है किंतु वर्तमान समय जो निशा खाऊँ जो व्यक्ति मैंने सीधा सड़क मेडिसिन दुकान जाऊँगी 100 टंका कफ सिरप दाम एक्स्ट्रा पैसा 2 गुण पैसा मिल पारुची आउ काया विस्तार कलानी किंतु केउ मानकर एतिरे संपृक्ति रहिछि। मो टिके आपन को अटकाइबा पई चाहबी कि साधारण प्रश्न मध्ये सामना को आसुची ए कफ सिरप को नहीं एसटीएफ तो तार तनाघरा चलैछि जे प्रश्न उठी उठुची ये कोरियर रे आसुथिबा ये विपुल परिमाण रो कफ सिरप किए मगाउथिला एवं क्यों माने सब को मगाउथिले ताकू नहीं बड़ प्रश्न रहउछि। प्रथम नंबर प्रश्न रहउछि। द्वितीय रे ए सब कफ सिरप केउठी को जाउथिला एवं ए सब को जदि नहीं बड़ कथा कहबा कोरियर कंपनी को चालान रो नुआ बाट वर्तमान करा जाइछे। कफ सिरप कबल रे पड़ी जाइछंती कि ट्विन सिटी रो युववर्ग ए मध्य बड़ प्रश्न रहउछि। पंचम रे कफ सिरप रो नेटवर्क पछरे किए रहिछि
ताहा ही बड़ सबुठारु प्रश्न रोची जे यार नेटवर्क जो लंबी लंबी चली या पछरे किए रही केउ ठारु या को अना जाउची आउ केउ केउ स्थान को मध्य ए सब को चालान करा जाउची जाकि हम प्रतिनिधि कहते डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन आवश्यक रही है कफ सिरप पाई किंतु बड़ आसानी से कफ सिरप समस्ते पाई परुछंती आउ याकू वर्तमान निशा भावे ग्रहण करुछंती कि युववर्ग ताकू नै मध्य बड़ प्रश्न रोचे किरण कानून को आम सहित लगातार जोड़ी हुई रही जो सब प्रश्न वर्तमान मन को आसूची आगकू जदि ए कफ सिरप चालान को रोका न जीव हुए तो ये आहरी सांघातिक परिस्थिति गोटे प्रकार सृष्टि मध्य करिवार संभावना एठी देखा मिलूची ट्विन सिटी को जितेबाला कि ये निषेध कफ सिरप लिंक वर्तमान छुई सारी कटक आ भुवनेश्वर चढ़ाऊ वर्तमान करा जाउची आ चढ़ाऊ पर कोटिए टंकार कफ सिरप जबत करा जाइछि। ओके किरण कानून गो तो आम सहित जोड़ी रही जो कि कटक स्थिति कथा आम आलोचना करुचु नीरज पट्टनायक आमर चीफ रिपोर्टर भुवनेश्वर जोड़ी गले नीरज जो किरण कहते जो कफ सिरप डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन आवश्यक रोला एवं किंतु सहजरे कफ सिरप को समस्ते पाई ये चालान को नहीं बा ये जो लिंक कथा कहुच्छी क्यों ठारू अणा जाऊँगी क्यों ठाकू जाऊँगी आउ कौन अपडेट खबर आसला नीरज देखो वर्तमान गोटे अपडेट खबर होची जे ए जो विन केयर जो रही कफ सिरप से कफ सिरप पंजीकरण स्वास्थ्य विभाग रे होईची कि नहीं ड्रग्स लाइसेंस से पाइची कि नहीं एवं सी केवल लुचा छपारे बटल आनी ता भितर गोटे नुआ ना दे तार लेबुल छपाउथिला ना आमे जानिचे कोरेक्स आगुरु कोरेक्स कंपनी जे कि एभली जो निशा पाई व्यवहार होतला ता ऊपर सरकार रोक लगाइतिले केवल प्रेस्क्रिप्शन रे कोरेक्स दिया जाउतला एबे भी कोरेक्स अछि मार्केट रे किंतु प्रेस्क्रिप्शन अनुसार दिया होछि डाक्टर ये जो नुआ ना आसी विन केयर कंपनी कोठी अछि ताहा को स्टेट रु ए माल आसुची एवं यार मूल पिंडी कोठी ताकू जानिया पे वर्तमान एटीएफ पूरा जाल बिछे आम जा एटीएफ एसपी अच्छा रवींद्रनाथ शतपथी तांकू टिके पचारिबा कारण सी खाली या मॉनिटरिंग करुले पूरा टोटाल मॉनिटरिंग करके ये जो कफ सिरप गुमर खोली ड्रग्स इन्स्पेक्टर एवं जे रही एसटीएफ ये दुई जन मिलित भाव में चढ़ाऊ करते कटक जो चढ़ाऊ करते कटक रु भुवनेश्वर यार चेहरा अच्छी जमापड़ी एवं केवल कटक भुवनेश्वर ट्विन सिटी ना सारा राज्य में यार काया विस्तार करछि आमे पचारिबा सर न्यूज 7 को स्वागत कौन कहे जो कफ सिरप जबत करा जायछि यार काया केते बाट लबिछि कोठु आसुछि किए आनुछि काहाकु सप्लाई जाउछि या ना होछि अंशुमान अजित महांती आलियास राजा ये दीर्घ दिन है चलता आम तक पाखा 3 मास ट्राक करूँ एटा पाटना आणुची पाटना वेस्ट बेंगल आनी बिका करुँची यार ईस्टर्न ओडिशा वेस्टर्न ओडिशा पर या डिस्ट्रीब्यूशन अच्छी बहुत परिमाण से आणुची जो कोरेक्सटा गोटे ब्यान गोटे पॉइजनस सब्सटेंस ड्रग इन्स्पेक्टर आम सहित थे ड्रग इन्स्पेक्टर आम पाखापाखि 3 मास है ट्राक करूँ काली खबर पाई धरा पड़ा जो कनसेंट नौ धरा पड़ा इंटरेस्ट जना पड़ी वेस्टर्न ओडिशा ईस्टर्न ओडिशा सेंट्रल ओडिशा सबुआड़े से चल दीर्घ दिन चल सर बर्तमान सी जो बर्तमान तो केवल कटक भुवनेश्वर धराई सारा ओडिशा रे आपण कहउछन यार नेटवर्क अच्छी अन्य जो स्थान रे सब लागि से धरा पड़ी तार इंटरेस्ट रिपोर्ट अनुଯାयୀ चलो सारा ओडिशा चलो ये केवल जणे अच्छी ना या सहित या रैकेट अच्छी या सहित रैकेट अच्छी जो जगार आसूला से जगार एसटीएफ ड्रग पहुँची पार ओडिशा ड्रग हाँ पहुँच निश्चित पहुँचो आम टोटल रूट को जीव ओके सर ये पंजीकृत होईची जो ओडिशा गवर्नमेंट रे जेमति पंजीकृत हेई बैन एक्ट वन जे बैन मेडिसिन एक्ट वन जे बैन छी एटा इलीगल एटा बिकी परिबन एटा एभली कोनसी ना तो नाही हमें देखितलु नेट रे जा ड्रग इन्स्पेक्टर सर्टिफाई कले एटा होची बैन प्रोडक्ट एटा ओडिसा बिक्री परिबनी हला हितपे एथरे एनडीपीएस एक्ट केस होची केते वर्ष लाई आनी के एभली व्यापार ये कोची 2 वर्ष ला व्यवसाय करचुली कोची 2 वर्ष ला व्यवसाय को जगह को सप्लाई दोची को जगह रे वर्तमान अछि वर्तमान चली तारी रिकवरी चली आसले डिटेल इंट्रोडक्शन हबो तापर से काम कराइ ओके माल सर कोठी थुआई माल तळ थुआई केते नंबर फ्लोर रे ग्राउंड फ्लोर अछि ग्राउंड फ्लोर रे हमटी काहा को कहबे देखै देबे ग्राउंड फ्लोर रे से जिंस जहा प्रियंका एसटीएफ एसपी कहउतले यार ओटे नेटवर्क अछि सारा ओडिसा रे यार चलीची जो
बेपार चलती एवं सारा ओडिशा रे यार बेपार वर्तमान से जो भली भाव में चलैछि निश्चित भाव केवल कटक भुवनेश्वर नुह मंचेश्वर किंबा कटकर मोर सहयोगी किरण जमती कहते जे सेठी मध्य जो कफ सिरप प्रथमे मिलता काली काली जो एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोल जाकि सेठी चढ़ाऊ करते विपुल परिमाणर जो कफ सिरप मिलता आज गतकाली राति जो मंचेश्वर ठारे तार लिंक रे मंचेश्वर रे चढ़ाऊ करागला प्राय 4336 नीरद एते संख्यार कफ सिरप कहीं अणा जाउची केउ उद्देश्य रे ये कफ सिरप को अणा जाउची ताकू नै बड़ प्रश्न रहउची नीरद से बाबद रे किछि तथ्य रहउची कि देखो वर्तमान जी खबर मिली युवपीढ़ी को पथभ्रष्ट करायापाई ये सब जो निशा ए निशा टैबलेट मिसा जाऊला आणिकी रिसाइक्लिंग करा जाऊला एवं ये जो कफ सिरप को पीले से निशा हुए बास्ना मुहरे बास्ना आसेनी किंतु झुमी झुमी निशा हुए तेणु एक निशारी माने जो माने कम पैसा कफ सिरपर दाम थिला मात्र 60 टंका जड़े लोक निश्चित भाव दुईटा किणवा को अफोर्ड कर पड़ता जदि गोटे श्रमिक भाया श्रमिक श्रेणी लोक या पीदेला ताहले ताकू निशा हो जाऊला तेणु निशा पे स्वतंत्र भाव में ये जिनस को व्यवहार करूला कारण ड्रग्स कौन पंजीकृत है नहीं ओडिशा रे ये कफ सिरप को बैन कराई केवल बाहर राज्य रे कोठी या तैयारी कराउची से पर्यंत पहुँचापी निश्चित भाव चेष्टा कर एसटीएफ किंतु समाज रे जो युवपीढ़ी हूँ कि कौन वर्गर लोक हूँ तांको निशारे करायत करने ये सब सामग्री जो कफ सिरप को अणा जाऊला एवं राज्यर विभिन्न स्थान रे आप देखो विभिन्न जो रही मेडिसिन दुकान कहतु कि पान दुकान कहतु सेठी जो जगह कोरेक्स यो वाइन केयर मिलूला एवं से बहुत कम दाम रे 60 टंका देले जनकु जदि निशा हो पारुछि से कहीं मद बोतल प्रश्न कारण आप कहते युव वर्ग को फसाई दबाई जो चेष्टा करा आग को जदि एथिरे ब्रेक न लगुच ताले हुए तो ये केते सांघातिक स्वास्थ्य पक्षे जो मैंने ग्रहण करुँच निशारे पड़े सारी किभली भाव से मुक्त पाइबे ताकू नहीं बड़ प्रश्न रोचे। धन्यवाद नीरद आपंकर समस्त सूचना पाई। नीरद पट्टनायक चीफ रिपोर्टर आम सहित जोड़ी होते अधिक सूचना दूसरे सहित किरण कानून आम सहित रही कटक प्रतिनिधि ए संपर्क में विशेष तथ्य रखुले।